वी हैव सो मैनी हार्ड मटेरियल्स लाइक चॉक कैंडल नेल अ पीस ऑफ स्टोन पर सम मटेरियल्स कैन नॉट बी स्क्रैच सो इट इजिली एंड मटेरियल्स विच कैन बी कंप्रेस्ड और स्क्रैच इजिली आर कॉल्ड सॉफ्ट मीन्स दोज मटेरियल्स विच कैन वी कैन बी स्क्रैच दे आर कॉल्ड सॉफ्ट वाइल अदर सम मटेरियल्स विच आर डिफिकल्ट टू कंप्रेस आर कॉल्ड हार्ड फॉर एग्जाम्पल कॉटन और स्पंज इज सॉफ्ट वाइल आयरन इज हार्ड इन अपीयरेंस मेटल्स कैन मटेरियल्स कैन हैव डिफरेंट प्रॉपर्टीज लाइक लस्चर हार्डनेस बी रफ और स्मूथ कैन यू थिंक ऑफ अदर प्रॉपर्टीज दैट डिस्क्राइब्स द अपीयरेंस ऑफ मेटल नाउ सॉल्यूबल और इनसॉल्यूबल कलेक्ट सम सैम्पल्स ऑफ अदर सॉलिड सब्सटेंसेज सच एज शुगर सॉल्ट चॉक पाउडर एंड सॉडस्ट नाउ टेक 5 ग्लासेस सो वी हैव टू टेक 5 ग्लासेस एंड एड ईच दिस थिंग्स इन दैम Like we have to add water in half fill of water. You have to fill half water of your mug or tumbler of a glasses, and then you have to add some spoonful of sugar. Means 1 spoon of sugar. In next we have to add 1 spoon of salt. In next we have to add 1 spoon of sand. In other we have to add chalk powder, and in other we have to add sawdust. Now you can see. In one glass the salt can be dissolved, in other glass the sugar, then you have to stir that water and the solution, and then you can see the salt can be disappear from the water and sugar will also be disappear from the water, but sand, chalk powder and sawdust may available on that water and floating on the water. So these are the objects that can be disappear from that solution. You can say that this may be soluble, and that objects you can see that may be insoluble in water, maybe appear in water, that you can say that they are insoluble. Now you will notice that some substances have completely disappeared or dissolved in water. We say that these substances are soluble in water. Other substances do not mix with water and do not disappear even after we stir for a long time. Now here is your page number 30. These substances are insoluble in water. Water plays an important role in the functioning of your body, of our body, because it can dissolve a large number of substances. Do liquids also dissolve in water? Yes, some liquids may be dissolved in water and some are not. In activity 5, collect samples of vinegar, lemon juice, mustard oil or coconut oil, kerosene or other liquid. We can take a glass or a tumbler, fill it up half with water, add a few spoonful of one. In one we have to add vinegar, in one we have to add lemon juice, in one we have to add mustard oil, in one we have to add coconut oil, in other we have to add kerosene. Now mustard oil, coconut oil and kerosene are greasy type or oily type, you can say that. Now add a few spoonful one liquid to this and stir it well. Let it stand for few minutes. Observe whether the liquids mixes with water and repeat the same with other liquids as many different liquids as are available to you. Write observation in table 4.4. So you can see these are the liquids and mixes well or does not mix. So vinegar mixes well, lemon juice mixes well, and mustard oil does not mix, coconut oil does not mix, and kerosene does not mix. Now some liquids mix with well in water and some others do not. We notice that means जैसे कि आपने लिया विनेगर, लेमन जूस, मस्टर्ड ऑयल, कोकोनट ऑयल और केरोसिन, ये आपने वाटर में ऐड किया, विनेगर जो है वो मिक्सअप हो गया, लेमन जूस भी मिक्स हो गया, बट मस्टर्ड ऑयल, कोकोनट ऑयल, केरोसिन जो है वो वाटर पे फ्लोट कर रहा था. वी नोटिस दैट सम लिक्विड्स गेट कम्प्लीटली मिक्स विद वाटर, सम अदर्स डू नॉट मिक्स विद वाटर एंड फॉर्म अ सेपरेट लेयर वेन केप्ट असाइड फॉर सम टाइम. मीन्स ऐसा लिक्विड जो वाटर में जो कम्प्लीटली मिक्स हो गया और कुछ जो है वो एक लेयर बना के वाटर से, मीन्स आपको अलग लेवल बताएगा कि वाटर का लेवल क्या है, एंड दैट काइंड ऑफ लिक्विड मीन्स कोकोनट ऑयल है या मस्टर्ड ऑयल या केरोसिन. नाउ बुजो सजेस्ट दैट वी ऑल्सो चेक इफ द लिक्विड्स दैट वी यूज इन एक्टिविटी 5 मिक्स वेल विद सम अदर लिक्विड देन वाटर. पहली इज क्यूरियस टू नो वेदर गैसेज ऑल्सो डिजोल्व इन वाटर, मीन्स पहली जो है वो क्यूरियस है कि गैसेज भी जो है वो डिजोल्व होती है या नहीं. सो सम गैसेज आर सॉल्युबल इन वाटर एंड सम आर नॉट. वाटर यूजली हैज स्मॉल क्वांटिटीज ऑफ सम गैसेज डिजोल्व इन इट. वाटर में जो है हम स्मॉल क्वांटिटीज की गैस ही डिजोल्व कर सकते हैं. फॉर एग्जाम्पल ऑक्सीजन गैस डिजोल्व इन वाटर,
एंड वाटर इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर द सर्वाइवल फॉर एनिमल्स एंड प्लांट्स दैट लिव इन वाटर. मीन्स वाटर में हम ऑक्सीजन जो गैस जो है वो अच्छे से डिजोल्व कर सकते हैं, और वाटर में ऑलरेडी ऑक्सीजन लेवल होता ही है. और वाटर में अगर ऑक्सीजन गैस एट प्रेजेंट है तो उसी की वजह से प्लांट्स और एनिमल्स जो हैं वो सर्वाइव कर पाते हैं. ऑब्जेक्ट्स में फ्लोट और सिंक इन वाटर वाइल डूइंग एक्टिविटी फोर. यू माइट हैव नोटिस दैट इन द सॉल्यूबल सॉलिड्स सेपरेटेड आउट फ्रॉम वाटर. यू मे हैव ऑल्सो नोटिस दिस विद सम लिक्विड्स इन एक्टिविटी फाइव. सम ऑफ दिस मटेरियल्स दैट डिड नॉट मिक्स विद वाटर फ्लोटेड टू द सर्फेस ऑफ वाटर. मीन्स कुछ जो है जो सॉल्यूबल है और कुछ इनसॉल्यूबल है वो सेपरेट आपको दिखेंगे लिक्विड, और आप नोटिस कर पाएंगे कि उनका एक लेवल वो वाटर पे फ्लोट कर रहे हैं, और कुछ जो है वो सिंक हो जाते हैं बॉटम में, या वो ग्लास के बॉटम में या टम्बलर में. राइट, वी नोटिस मैनी एग्जांपल्स ऑफ ऑब्जेक्ट्स दैट फ्लोट इन वाटर और सिंक. कुछ ऐसे हैं हमारे पास ऑब्जेक्ट्स जो वाटर में फ्लोट करते हैं और कुछ सिंक करते हैं. नाउ वी हैव ड्राइड फॉलन लीव्स ऑन द सर्फेस ऑफ द पॉन्ड. मीन्स जो सूखे हुए पत्ते हैं वो हमने अगर पॉन्ड में डाल दिए या किसी ग्लास में डाल दिए, स्टोन है इनटू दिस पॉन्ड और इनटू द ग्लास ऑफ अ वाटर, ड्रॉप्स ऑफ हनी दैट यू लेट फेल इनटू द ग्लास ऑफ वाटर, व्हाट हैपेंस टू ऑल दिस. नाउ बूझो वुड लाइक यू टू गिव हिम फाइव एग्जांपल्स ईच ऑफ ऑब्जेक्ट्स दैट फ्लोट ऑन दिस सिंक इन वाटर. यू कैन सी द ड्राइड लीव्स, दैट स्पंज बॉल एंड दैट वुडन लाइट वेटेड वुडन स्टोन विल बी float on the water, and keys, coins and stones may be sunk in the water. Now what is transparency? You might have played the game of hide and seek and think of some places where you would like to hide so that you are not seen by others. Why did you choose those places? Would you have tried to means जैसे कि जब आप hide and seek game खेलते हो तब आप हमेशा ऐसी जगह कोई place decide करते हो कि जहाँ पर आप छुप जाओ और किसी को दिखो नहीं. Means looking through opaque, transparent or translucent materials. We have so many materials like look opaque, transparent or translucent materials. Now hide behind the glass window, obviously not as your friends can see through that spot you. Means अगर आप glass window के पीछे अगर आप छुप जाओगे तो आपके friend को पता नहीं चलेगा कि वो आप हो, but उसे ये तो दिखेगा, means थोड़ा translucent लगेगा कि कुछ तो है, कोई खड़ा तो है, बट एग्जैक्टली कौन खड़ा है वो स्पॉट नहीं कर पाएगा. कैन यू सी थ्रू ऑल द मटेरियल्स दो सब्सटेंसेस और मटेरियल्स थ्रू विच थिंग्स कैन बी सीन आर कॉल्ड ट्रांसपेरेंट. ऐसे मटेरियल्स, ऐसे सब्सटेंसेस जो किसी सब्सटेंस ऐसे सब्सटेंस में रखे हो जैसे कि ग्लास है, प्लास्टिक है, उसके अंदर आपने उसके बीकर में या उसके ग्लास में अगर आपने कुछ रखा है तो वो आपको दिख जाएगा. जैसे कि ग्लास, वाटर, एयर, सम प्लास्टिक्स आर एग्जाम्पल्स ऑफ ट्रांसपेरेंट मटेरियल्स. So these are the examples of transparent materials. Shopkeeper usually prefer to keep biscuits, sweets and other eatables transparent containers of glass or plastic. Means shopkeeper भी यही prefer करते हैं कि जैसे कि eatable things है या उन्हें कोई ऐसी means ऐसी thing है जो buyer उसे जल्दी से buy करके ले जाए, जैसे कि biscuit है, chocolate से, वो सब वो लोग ग्लास के बीकर में या प्लास्टिक के बीकर में उसे रखते हैं जिससे कि बायर इजीली देख सके और उसे जल्दी से बाय करके ले जाए. ऑन द अदर हैंड देयर आर सम मटेरियल्स थ्रू विच यू आर नॉट एबल टू सी. मीन्स जब हम ज्वेलरी शॉप में जाते हैं तो ज्वेलरी शॉप में वो जो हमें बॉक्स देते हैं जिस बॉक्स में हमारे ज्वेलरीज रखी हुई होती है, हम उस बॉक्स को खोले बिना नहीं देख सकते कि उसके अंदर क्या रखा हुआ है. सो उस टाइप से हमारे पास वुडन बॉक्स है, कार्डबोर्ड बॉक्स है, मेटल कंटेनर है. सो दीज आर द एग्जाम्पल्स ऑफ ओपेक मटेरियल्स. मीन्स उसमें से आप कुछ भी नहीं दे पाते हैं. डू वी फाइंड दैट वी कैन ग्रुप ऑल मटेरियल्स एंड ऑब्जेक्ट्स विदाउट एनी कन्फ्यूजन एज इधर ओपेक और ट्रांसपेरेंट. येस, हम मटेरियल्स फाइंड कर सकते हैं जैसे कि ग्लास है, प्लास्टिक है, ये सारे मटेरियल्स हैं. इसमें से आप ये ट्रांसपेरेंट मटेरियल्स हैं, थिन लेयर ऑफ कॉटन क्लॉथ, उसमें से वो भी ट्रांसपेरेंट एक टाइप का ट्रांसपेरेंट है, थिन लेयर ऑफ नायलॉन क्लॉथ वो भी एक ट्रांसपेरेंट है, बट वुडन बॉक्स है, मेटल कंटेनर है और कार्ड शीट के बॉक्स जो आते हैं वो, इन सारी चीज़ों में से आपको वो ऑपेक मटेरियल्स हैं, इसमें से आप कुछ भी नहीं देख सकते. नाउ एक्टिविटी सिक्स, टेक अ शीट ऑफ पेपर एंड लुक थ्रू इट टूवर्ड्स अ लाइटेड बल्ब, मेक अ नोट ऑन योर ऑब्जर्वेशन, नाउ पुट 2-3 ड्रॉप्स ऑफ ऑयल ऑन इट. नाउ हियर इज योर नेक्स्ट पेज, पेज नंबर 32. मीन्स आपको क्या करना है कि एक शीट लेनी है, उसमें ऑयल जो है वो स्प्रेड करना है कुछ
पेपर पे और उसे स्प्रेड करना है. लुक इट अगेन टुवर्ड्स द लाइटेड बल्ब और उसके आगे आपको एक बल्ब लाइट ऑन किया हुआ उसके आगे रखना है. बल्ब थ्रू दैट पोर्शन ऑफ द पेपर ऑन विच द ऑयल हैज़ बीन स्प्रेड और जहाँ जहाँ बल्ब का जो वो जो रोशनी रहेगी जो बल्ब की हीट रहेगी उस पेपर पे उस पोर्शन पे जो है वो ऑयल स्प्रेड हो जाएगा. डू यू फाइंड दैट द बल्ब इज मोर क्लियरली विजिबल देन बिफोर और बल्ब जो है वो अच्छे से विजिबल होता है जैसे पहले पेपर में से पहले बल्ब इतने अच्छे से नहीं दिखता बट ऑयल जैसे उसमें स्प्रेड किया तो बल्ब आपको दिख रहा है थोड़ा ट्रांसलूसेंट बट दिख रहा है बट यू कैन सी क्लियरली थ्रू द ऑयल पेपर. इज एवरीथिंग ऑन द अदर साइड ऑफ इट विजिबल परहैप्स और नॉट मीन्स पहले अगर पेपर के साइड में आपने रखा हुआ था तो आपको ऐसा लग रहा था मीन्स थोड़ा ओपेक था. द मटेरियल्स थ्रू विच ऑब्जेक्ट्स कैन बी सीन बट नॉट क्लियरली एज नोन एज ट्रांसलूसेंट ऐसे मटेरियल जिसमें से आप देख सकते हैं कि कुछ है बट क्लियरली आपको नहीं पता चलेगा तो दैट द ऑब्जेक्ट्स आर कॉल्ड ट्रांसलूसेंट. रिमेंबर द ऑयली पेज ऑन द पेपर व्हेन वी टेस्टेड फूड आइटम्स फॉर प्रेजेंस ऑफ फैट्स जैसे कि हमने चैप्टर वन में और चैप्टर टू में हमने फैट प्रेजेंट है या नहीं वो कैसे पता किया था कि पेपर में हमने फूड को ऐसे फिर प्रेस किया था पेपर पे तो फिर उससे अगर ऑयली पेज आ गया था तो हमें पता चला था कि वो अगर ट्रांसपेरेंट पेपर बन जाता है तो वो है तो सॉरी ट्रांसलूसेंट पेपर बन जाता है तो वो है सो That was translucent too. Can you think of some more examples of translucent material? We can therefore group materials as opaque, transparent and translucent. Now, pahli suggest covering the glass of a torch with your palm at a dark place, switch on the torch and observe the other side of the palm. She wants to know whether the palm of your hand is opaque, transparent or translucent. Obviously, the palm of your hand is opaque. When we learn that materials different in their appearance and then the way they mix in water or other liquids, they may float water or other liquids, they may be float or sink in water or may be transparent. Means, aise objects jo ki translucent hai, opaque hai ya transparent hai, kuch soluble hai, insoluble hai, kuch floated hai aur kuch sink hai. So why do we need to group materials in everyday life? We often group materials for our convenience और हमें उन materials को इसलिए distribute करना पड़ता है अलग अलग groups में कि हमारी convenience के लिए. At home we usually store things in such a manner that similar objects are placed together. Such an arrangement helps us to locate them easily. Similarly, a grocer usually keeps all types of biscuit at one corner of his shop. जैसे कि next previous example था हमारा कि उसमें जो शॉपकीपर है उसने जितने भी बिस्किट से या एटेबल थिंग्स है वो सारी उसने मीन्स ग्लास के जो बीकर थे उसमें रखी थी और यहाँ पर भी शॉपकीपर ने बिस्किट्स है वन कॉर्नर ऑफ इस शॉप ही पुटेड एट वन कॉर्नर ऑफ इस शॉप ऑल सोप्स एट द अदर वाइल ग्रेन्स एंड पल्सेस आर स्टोर्ड एट सम अदर प्लेसेस. देर इज अनदर रीजन वाई वी नीड सच ग्रुपिंग यूजफुल. Dividing materials in groups makes it convenient to study their properties and also observe any patterns of these properties. We will study more about this in higher classes. So this is your keyword: hard, soluble, luster, material, metals, opaque, rough, soluble, translucent and transparent. So students, I hope this video will help you to learn at home. Stay home, stay safe, keep learning and watching this video. Stay tuned till our next session. Bye-bye. Take care. Have a joyful day.